स्वागत है दोस्तों। तो आज आई हमारे पास ये टाटा एज, जिसमें हमें 3 काम करने थे। पहला इसका पंप का सर्विसिंग कराना था, तो उसके लिए हमने पंप को दे दिया था सर्विस पे। दूसरा इसका पैकिंग चेंज करना था टैपेट का, जो हम कर रहे हैं सामने। और इसमें इंजन ऑयल चेंज करनी थी। तो पैकिंग लगाने के बाद हमने यूज़ किया कैस्ट्रॉल का इंजन ऑयल। तो इंजन ऑयल डालने के बाद हमने पंप को फिट किया। पंप की फिटिंग के बाद हमने उसका एयर निकाला। एयर निकालने के बाद हमने गाड़ी को चालू किया। तो चालू करने के बाद गाड़ी में जो पंप की प्रॉब्लम आ रही थी वो पूरी सॉल्व हो चुकी है। आपको इतना वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।